हाय गाइस, आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं मेरा न्यू कैमरा जो कि है हीरो 7 ब्लैक, जो मैंने अभी रिसेंटली लिया है अपने ट्रैवल वीडियोस के लिए। और एक्शन कैमरा है, काफ़ी अमेजिंग इसकी क्वालिटी है, स्टेबलाइजेशन काफ़ी अच्छा है और मुझे ये बहुत सही प्राइस पे मिल गया विद कपल ऑफ एक्सेसरीज़। तो लेट्स चेक आउट क्या है इस बॉक्स में, क्या क्या एक्सेसरीज़ मिली हैं और कैसा कैमरे का बिल्ड क्वालिटी। ओके, ये है GoPro Hero 7 ब्लैक जो कि मुझे स्पेशल बंडल ऑफर में मिला है, जिसमें 3 एक्सेसरीज मुझे मिली, एक शॉर्टी, एक एक्स्ट्रा बैटरी और एक मेमोरी कार्ड। और ये 1-1.5 साल पहले लॉन्च हुआ था ये हीरो की ओर से, GoPro की ओर से। और इसके फीचर्स कुछ इस टाइप के हैं। इसमें 12 मेगापिक्सल का कैमरा है, 33 फीट तक ये वाटरप्रूफ है विदाउट एनी केसिंग, स्लो मोशन, HDR, हाइपर स्मूथ स्टेबलाइजेशन है और लाइव स्ट्रीमिंग है, प्लस 4K रिकॉर्डिंग हो सकती है 60 फ्रेम्स पर सेकेंड पे। वॉइस कमांड भी है इसमें। और अगर देखा जाए इसके एक्सेसरीज में तो इसमें मिलता है मुझे एक केसिंग, एक माउंट, ये आप अपने हेलमेट पे, एक कर्व माउंट है शायद, एक बैटरी मिलती है, एक डेटा केबल मिलता है, जैसे ये स्क्रू टाइप का जो टाइट करते हैं इस पर माउंट पे लगा के। तो इसको मैं ओपन करता हूँ, चेक करता हूँ इसमें कैसा क्या एक्सेसरीज मिली है, कैसी क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी कैसी है कैमरे की। और इसको मैंने ऑलरेडी ओपन किया हुआ था अभी थोड़ी देर पहले, क्योंकि मुझे चेक करना था जब डिलीवरी हुई थी तो। और बताना चाहूँगा ये जो सीरियल नंबर लिखा हुआ है यहाँ पे, इससे आप चेक कर सकते हो वेबसाइट पे जाके कि ऑथेंटिक प्रोडक्ट है या नहीं। तो मैं अभी इसको ओपन करके चेक करता हूँ क्या क्या है इसके लिए। इसकी पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है, ये अपना प्लास्टिक का है पूरा, तो ऊपर अच्छा दिखता है काफ़ी दिखने में। उस पर लिखा हुआ है हाइपर स्मूथ गिम्बल लाइक स्टेबलाइजेशन, जिसका मतलब है इसमें आपको गिम्बल यूज़ करने की ज़रूरत है। इसका स्टेबलाइजेशन काफ़ी अच्छा है बाकी एक्शन प्रो कैमरा के हिसाब से। किसी मोबाइल से भी अगर आप वीडियो बनाते हो तो उससे ज़्यादा अच्छी क्वालिटी इसकी आएगी, क्योंकि इसमें स्टेबलाइजेशन काफ़ी अच्छा है। बॉक्स को मैं साइड में रख देता हूँ। ये रहा इस पर कैमरा, जो मैं इसको निकाल के एक बार साइड कर देता हूँ। इसका माउंट है, इसको इसी में रखता हूँ। इसको मैं निकाल के साइड में रख लिया है। तो इस बॉक्स में देखते हैं क्या क्या मिला हमें। ये इसके साथ ही आया था, तो ये आप रिमूव कर सकते हैं, ये सिर्फ पैकेजिंग के लिए होता है। बॉक्स में हमें कुछ मिलते हैं स्टार्टिंग में, तो यूज़र मैनुअल है, इसका बिल है, एक वारंटी कार्ड, एक्सटेंडेड वारंटी इसकी एक्स्ट्रा 1 ईयर की मिलती है इसके साथ आपको। कुछ GoPro के स्टिकर्स हैं, इसमें 2 स्टिकर दिए हुए हैं GoPro के। तो ये चार्जिंग कैसे करना है थोड़ा सा यूजर मैनुअल गाइड टाइप की है, इसे भी वही है। बॉक्स में चेक करते हैं। बॉक्स में आपको ये मिलता है कर्व माउंट, एक एक्स्ट्रा बैटरी, ये शॉर्टी जो कि GoPro की ओर से काफ़ी अच्छा है ये दिया गया। इसे आप ट्राइपॉड की तरह भी यूज़ कर सकते हो, इसे सेल्फी स्टिक की तरह भी यूज़ कर सकते हो। अगर अलग से आप ये लेंगे अमेज़ॉन पे तो इसका 2800 का प्राइस है और एक एक्स्ट्रा बैटरी का 1800 प्राइस है। तो ये मुझे सारा कुछ इस बंडल में मिल गया है। प्लस मुझे मेमोरी कार्ड भी मिला है इसमें, एक विद अडेप्टर, माइक्रो SD ये मिल गया है। तो मुझे ऑलमोस्ट 3,000 to 4,000 की चीज़ें इस पर साथ में ही मिल गई हैं। मेरा बॉक्स को मैं साइड में रख देता हूँ, चेक करते हैं कैमरे की क्वालिटी। इसका केसिंग काफ़ी अच्छा है, इसको मैं निकालता हूँ आपको। इसको थोड़ा सा पुश करेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। तो ये कैमरा इस तरह से वाटरप्रूफ है विदाउट एनी केसिंग, अप टू 10 मीटर विच इज़ 33 फीट अप्रॉक्सीमेटली। तो ये सामने की ओर एक स्क्रीन दी गई है, टच स्क्रीन है पूरी है। बिल्ड क्वालिटी अगर देखी जाए तो काफ़ी अच्छी है, रबर टाइप का फील है इस पर, थोड़ा स्टडी लग रहा है। यहाँ पे ब्रांडिंग है हीरो 7 ब्लैक। ये है चार्जिंग के लिए, इसको यहाँ से आप डायरेक्टली बैटरी कैमरे में ही चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि इसके लिए अडेप्टर अगर आपको लेना पड़ेगा तो वो अलग से उसका एक्स्ट्रा चार्ज है। तो बैटरी कैमरे में ही चार्ज कर सकते हैं। ये HDMI पोर्ट है, एक Type-C USB पोर्ट दिया हुआ है इसमें चार्जिंग के लिए। देता हूँ, ये ऑन ऑफ का बटन है और ये मोड भी आप चेंज कर सकते हैं इससे। ये शटर के लिए, पिक्चर क्लिक करने के लिए, वीडियो स्टार्ट और ऑन ऑफ करने के लिए ये बटन दे रखा है इस पर। तो बैटरी को चेक यहाँ
यहाँ से आप बैटरी डालते हैं अंदर और यहाँ मेमोरी कार्ड का स्लॉट है। और जैसे आप इसको बंद करते हैं क्लिक की आवाज़ आती है। हमेशा ध्यान रखिए क्लिक की आवाज़ आएगी क्योंकि वाटरप्रूफ तभी रहेगा तभी अच्छे से बंद रहेगा, अदरवाइज़ ये आपका कैमरा डैमेज हो सकता है। सामने एक स्क्रीन दी गई जिसमें आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है जब भी आप कैमरा ऑन करते हैं, किस मोड में है, 4K चल रहा है या किस मोड में आप पिक्चर क्लिक कर रहे हैं या फिर वीडियो बन रही है, तो सारी चीज़ें इस पर दी गई है। मैं कैमरा ऑन करके चेक करता हूँ कैसे। मैंने सेटअप कर दिया है अभी कैमरा ऑलरेडी। तो अगर पिक्चर क्वालिटी की बात करते हैं तो काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी है इसकी। इस पर अभी तक मैंने मेमोरी कार्ड नहीं डाला है। इसका अगर यूज़र इंटरफेस देखा जाए तो काफ़ी अच्छा है। प्रेफरेंसेस में जाके आप GoPro का मोबाइल एप्लीकेशन आता है जो आप अपने एंड्रॉयड या फिर एप्पल फ़ोन पे डाउनलोड कर सकते हैं और अपना कैमरा कनेक्ट कर सकते हैं उससे डायरेक्टली। उससे क्या होगा कि आप अपने जो भी पिक्चर्स या वीडियो है डायरेक्टली आप अपने फ़ोन पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं क्लिक करके, और लाइव स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं। फिर वॉइस कमांड है। जैसे अगर यूज़र इंटरफेस देखें तो काफ़ी अच्छा, सबसे बेस्ट है इसका टाइम लैप्स का। और इसकी एक अच्छी बात है कि इसमें हाइपर लैप्स भी है, तो वो मैं आपको वीडियोस में बाद में बताऊंगा कि कैसा होता है हाइपर लैप्स और किस तरह से हाइपर लैप्स यूज़ करते हैं अपनी वीडियोस में। तो अगर आप इस पर जाते हैं, इस मेन्यू पे क्लिक करते हैं, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, टाइम रैप, टाइम लैप्स वीडियो, टाइम लैप्स फ़ोटो, काफ़ी चीज़ें हैं इसमें। यहाँ से आप जाके सेटिंग्स चेंज कर सकते हैं। तो इसका स्मूथ है काफ़ी। बैटरी के मामले में ज़्यादा GoPro वैसे भी माना नहीं जाता है, तो एक्स्ट्रा बैटरी हमेशा साथ में रखना इम्पॉर्टेंट है GoPro के लिए, अगर आप शूटिंग कर रहे हैं काफ़ी लंबे टाइम के लिए। इसके अलावा ये वीडियो मोड है इसका, इसमें यहाँ पे जाके आप अपनी सेटिंग्स कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा चीज़ें दी गई हैं। अगर आप प्रोट्यून ऑन कर देते हैं तो आपको काफ़ी मैनुअली सेटिंग कर सकते हैं इसमें। स्टेबलाइजेशन है इसमें दे रखा है, ऑटो ऑन ऑफ, ये मैंने बंद कर दिया है अभी क्योंकि इसमें वॉइस कमांड है। अगर मैं बोलूँगा कि GoPro टर्न ऑन टर्न ऑफ तो ये ऑफ या ऑन हो सकता है। तो ये काफ़ी बेटर फीचर है अगर आप शूटिंग कर रहे हैं, आप किसी भी एडवेंचर स्पोर्ट्स को मान लीजिए आप अगर स्नोबोर्डिंग के लिए जा रहे हैं और आप अपना हाथ नहीं यूज़ करना चाहते, अगर आपके हेलमेट में माउंट है तो आप डायरेक्टली बोल सकते GoPro टर्न ऑफ, GoPro टर्न ऑन, इस तरह से आप टर्न ऑफ हो गया ये। तभी मैं इसको वापस ऑन करता हूँ तो पिक्चर क्वालिटी के बाद बहुत ही अच्छी फ़ोटोज़ आती है। इससे मैंने क्लिक करके देखी हैं, एक दो मैंने यूज़ किया हुआ है GoPro पहले भी, तो काफ़ी अच्छा है। मेन्यू में काफ़ी ऑप्शन हैं आपके पास वीडियो सेटिंग्स में यूज़ करने के, एक्सपेरिमेंट करने के लिए। तो अभी मैं ये तो सिर्फ इसका अनबॉक्सिंग वीडियो था, मैं नेक्स्ट टाइम इससे कोई वीडियो बना के आपको बताऊंगा कि कैसी क्वालिटी है, क्या है, क्वालिटी कैसी है। ठीक है, थैंक यू फॉर योर टाइम, हैव अ नाइस डे।